ISBT जलियांवाला बाग गोल्डन टेम्पल स्ट्रेट। और बस पहुंचने वाले में गाड़ी लगा दूंगा और फिर हम चलेंगे चाप लेने। ये लेफ्ट में कंपनी बाग है, बहुत मशहूर है ये भी। यहीं पे गाड़ी कहीं लगा देते हैं क्योंकि फिर ये कंपनी बाग आता है। ये एक वो है पार्क कह सकते हो आप, बड़ा पार्क। बहुत ही बढ़िया जगह है ये घूमने फिरने के लिए। झूले वगैरह मिल जाएंगे आपको, बच्चों के लिए खेलने कूदने की जगह सही है। और यहाँ पे हम लगाते हैं गाड़ी अपनी और सामने है मेरे इधर सड़क। सामने आर्ट गैलरी और यहाँ पे लोग अपनी फोटोग्राफ सीनरीज बनाते हैं और बेचते भी हैं। चलो अब चाप खाने चलते हैं, लेके आएंगे एक्चुअली, फिर बाद में खाएंगे रिव्यू करने के लिए ना। तो अब मैं सीधा जा रहा हूँ और चाप खाने जा रहा हूँ। ये आर्ट गैलरी है, यहाँ पे फ़ोन स्नैच हो सकता है, थोड़ा डर रहता है, इसलिए फ़ोन को अभी थोड़ी देर के लिए पॉज पे रखूँगा, वरना किसी ने फ़ोन छीन लिया तो देने के लेने पड़ जाएंगे। ये है कंपनी बाग, ठीक है। तो सामने पेट्रोल पंप के आगे जाके है वो चाप की रेडी लगती है, चाप की ठेला, और वहाँ पे और भी बहुत सारे ठेले हैं, आपको दिखाऊंगा। ओके चलो अब चलते हैं वहाँ पे, आप वहीं पे बात होगी आपसे। ओके तो सामने चाप का बढ़िया है। सामने है खाने पीने का स्टोर गोपाल सन्स के पास। एक मलाई चाप, एक अचारी चाप। साफ करके आओ। तो हम बाहर आ गए हैं, शकरकंदी। अब मैं ले आया चाप और गाड़ी में बैठ के आराम से खाऊंगा।